हेलो फ्रेंड्स, ये मारुति की स्विफ्ट गाड़ी है। इसमें जो प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, इसमें माल फंक्शन की लाइट शो हो रही है और अपना गाड़ी मिस फायर कर रहा है। तो स्कैनिंग में आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना सिलेंडर 1 मिस फायर डिटेक्शन बता रहा है यहाँ पे। तो अभी अपन सामने की तरफ, तो फ्रेंड्स सामने की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पे अपन एयर फिल्टर निकाल दें और अपना वायरिंग कहीं पे भी कट नहीं है ये। तो अभी अपन ये प्लग निकाल के चेक करेंगे। तो ये प्लग पे ज़्यादा मिसफायर कर रहा है, ये लगाने के बाद थोड़ा सा कम हो रहा है। तो कॉइल चेक करेंगे अभी अपन। तो ये अपना कॉइल काम कर रहे हैं। तो अभी अपन इसका प्लग निकाल, तो फ्रेंड्स ये प्लग में पूरा कार्बन हो गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसका प्लग अच्छा है, तो ये प्लग क्लीन करने पे भी अपना ये काम चल जाता। और ये कॉइल में भी अंदर की तरफ कार्बन हो गए। तो अभी अपन ये क्लीन करेंगे और प्लग जो है, प्लग अपन जो है नया डालेंगे, चारों प्लग चेंज कर देंगे। और ये कॉइल, तो फ्रेंड्स ये चारों प्लग निकाल दिया अपन और आप देख सकते हैं कार्बन किस तरीके से हो गए। तो अभी अपन इसको नए प्लग डाल रहे हैं NGK के। 160 रुपये का एक प्लग है ये। तो अभी अपन ये चारों चेंज करेंगे और कॉइल जो है क्लीनिंग करके अपन बिठा देंगे। तो फ्रेंड्स अपन ये चारों कॉइल क्लीन कर दें और प्लग जो है अपन चेंज कर दे रहे हैं इसके। तो प्लग नए इंस्टॉल हो गए अपने। तो अभी कॉइल लगा के चेक करेंगे। तो अभी अपना चारों प्लग चेंज हो गए और कॉइल क्लीन हो गए। तो अभी अपन ये गाड़ी स्टार्ट करके चेक करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं ये अपना RPM स्टेबल है। पहले जो है RPM नीचे ऊपर हो रहा था, है स्टेबल नहीं था एक जगह। तो अभी अपन ये डाटा एक बार स्कैन करके डाटा क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले अपन इसको बैक कर देंगे। इंडिया, यहाँ पे मैनुअल ट्रांसमिशन, ओके, ऑटोमेटिक स्कैन। सिलेंडर 1 मिसफायर डिटेक्शन। अभी ये डाटा क्लियर करेंगे अपन। तो ये अपना लाइट भी हट गया यहाँ से। तो फ्रेंड्स अपनी गाड़ी का ट्रायल हो गए और ये डाटा क्लियर कर